हेलो एंड वेलकम बैक टू माय चैनल वॉल ऑन व्हील्स। बहुत दिन हो गए हैं व्लॉग बनाए हुए। अभी पीछे कुछ दिनों में बहुत ज़्यादा बिज़ी हो गया था मैं, शादियाँ, फंक्शंस, फिर घर बन रहा है मेरा, तो उसके चक्कर में थोड़ा बिज़ी हो गया था। मैं वीडियो रिकॉर्ड कर ही नहीं पाया। अभी आज का वीडियो बनाने का जो मेन मोटिव है वो ये है, बाइक में कुछ मिसिंग है और वो इस साइड से नज़र नहीं आएगा, वो उस साइड से नज़र आएगा। जी हाँ दोस्तों, बाइक में साइलेंसर है ही नहीं। जो मेरा डस्टलैंड का साइलेंसर था, जो मैंने पिछली वीडियो में डाला था कि वो डैमेज हो गया था पूरा, उसके अंदर का ग्लास वूल पूरा बाहर निकल गया था। उसको मैंने रिपेयर करने की जो है मुहिम स्टार्ट करी है, कोशिश एक स्टार्ट करी है। तो जितना मैंने उस पर काम किया है वो मैं आपको इस वीडियो में दिखाता हूँ, और उसके साथ साथ बिना साइलेंसर के इसकी आवाज़ कैसी है वो सुनाता हूँ राइड करके। तो काम क्या हुआ पहले वो देखिए। एग्जॉस्ट उतार के वर्कशॉप में ले आया हूँ मैं। अब जो प्लान ऑफ एक्शन है वो मैं एक बार बता देता हूँ। ये शायद एक बार लग के थोड़ा सा डैमेज भी हो गया है, देखो यहाँ से फट रही है इसकी वेल्डिंग। क्या करेंगे, ये आर्गन वेल्डिंग है, इसको हम यहाँ से ग्राइंड करेंगे। ग्राइंड करने के बाद जो ये अंदर की कटोरी सी है, ये वाली, ये कप बाहर आ जाएगा पूरा। और उसके बाद अंदर की जो जाली है, जो परफोरेटेड है, वो जो अंदर अलग से लटकी हुई नज़र आ रही है, ये जो परफोरेटेड जाली है इसको हम रिप्लेस करेंगे नई स्टील की जाली से। और ऑब्वियसली अमेज़ोन से जो है मैं फाइबर ग्लास वूल मंगा के रखूँगा। तो ये पहले जाली बाहर निकलेगी, नई जाली बनेगी, उसके ऊपर जो है फाइबर ग्लास को हम लपेटेंगे, और लपेटने के बाद फिर उसको अंदर ठूंसेंगे, और फिर ये जो है कप यहाँ पर लग के वापस इस पर आर्गन वेल्डिंग होगी, क्योंकि स्टील का है। आर्गन वेल्डिंग होकर फिर ग्राइंड करके इसको वापस ऐसे स्मूथ फिनिश दे देंगे। तो ये करने हम, लेट्स सी होता है कि नहीं होता। पहले इसको ग्राइंड करके कटोरी निकालते हैं। ये लो भैया। निकल ही गया। ये देखो ऐसा होता है एग्जॉस्ट अंदर से, ये होता है ग्रास वो। इतना तो इसके अंदर अभी था। ये इसकी पुरानी ग्लास जाली है, पुरानी परफोरेट, ये पूरी जंग लग के टुक, ये देखो और कितनी कमज़ोर हो रखी है, हाथ से बेंड हो रही है। स्टील के लगाऊंगा इस बारी। दिस हैज़ गिवन मी अ लॉट ऑफ होप। अब सुनिए आवाज़।
चलो भैया लस्सी पियेंगे। बहुत साल पहले साइकिलिंग करते थे जब खाई थी। साइकिलिंग करते हुए अक्सर गुड़गांव की तरफ जाते थे, तो वापसी में यहाँ आते थे। बैक इन 2015, 16, 17। तभी मैं रास्ते में जब ऑल्टो के पीछे एक साइकिल टंगी हुई थी उसको देखा था बार बार। स्कॉट कंपनी की साइकिल थी, बहुत सारे लोग जानते नहीं है, वो कार्बन फाइबर की थी और काफ़ी महंगी आती है। प्रॉबेबली उस गाड़ी से भी महंगी थी वो, ऑल्टो से। भाई ने गाड़ी से ज़्यादा पैसा साइकिल पर लगाया हुआ है। पहले मेरे पास भी होती थी कार्बन फाइबर की साइकिल, 2 लाख रुपए की थी। उसमें मैंने व्हील्स लगवाए थे। एक ब्रांड आती है फुलक्रम के क्वाट्रो या फुलक्रम 4, 36,000 रुपये के। लोग कहते हैं कि मोटरसाइकिलिंग महंगी है, मोटरसाइकिलिंग के जो एक्सेसरीज है वो महंगे हैं। 15,000 रुपये के जूते थे मेरे, कार्बन फाइबर सोल था उसका। अभी भी मेरे पास पतली सी ड्राई फिट मटेरियल की एक जर्सी होती है, 8,000 रुपये की थी वो। 12,000 रुपये का हेलमेट था उसका। ये मेरा मोटरसाइकिल का हेलमेट 9,000 का है। कुछ सस्ता नहीं है भाई आज की डेट में। ढूंढने जाओगे ना कि सस्ता शौक क्या है तो मिलेगा ही नहीं। सोचोगे सिलाई बुनाई कर लूँ, सस्ता शौक है, उसमें भी साले कुछ ना कुछ कार्बन फाइबर की सिलाई ले लो सर, ये धागा बहुत अच्छा फिर होती है, ये करता है वो करता है, ऐसे कुछ ना कुछ निकल आएगा तिकड़म। कुछ सस्ता नहीं है। तो जिसके पास जो है, जितना है, जो आप ले सकते हो लो, जो मोटरसाइकिल अफोर्ड कर सकते हो करो और चलाओ, मज़े करो। स्पाइसी है यार। मेरे को लगता था शुरू में साइड से खाई थी तो कम लग रही थी, अब बीच से खाया तो काफ़ी स्पाइसी है। बाकी नथिंग ग्रेट अबाउट द कचौरी, कुछ खास नहीं है। लस्सी भी ठीक है। ये तो मैंने देखा ही नहीं। राइडर स्टॉप ओवर, अवेल फ्लैट 10% डिस्काउंट फॉर ऑल राइडर्स, अग्रवाल लस्सी वाला। ये डिस्काउंट तो लिया ही नहीं मैंने। यानी 125 रुपये में से 10% कम हो भी जाएगा तो क्या ही होगा। लस्सी काफ़ी थिक, काफ़ी मीठी है। इतनी सारी मीठी लस्सी ने पीने के बाद भी तक जीभ जल रही है मेरी। इतना स्पाइसी कचौड़ी खिला दिया है। पता नहीं क्यों ये लोग फेमस हैं, पर हैं। मुझे तो मज़ा नहीं आया। फूड क्रिटिक नहीं बनना चाहता हूँ मैं, मोटरसाइकिल ब्लॉगर ही रहता हूँ। अपने पे फोकस करते हैं, अपने काम पे। तो भाइयों ये थी आज की वीडियो। होपफुली साउंड अच्छी रिकॉर्ड हुई होगी, आपको अच्छी लगी होगी। कमेंट सेक्शन में बताना कैसी लगी। कुछ दिन और चलेगा ऐसे ही, यही वाला एग्जॉस्ट पुराने वाला। सरप्राइज़ जब आएगा तब दिखाऊंगा नया वाला एग्जॉस्ट कौन सा है, कहाँ से लिया, कितने का लिया, पूरा बताऊंगा। बाकी अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब, और मेरे को मेरे 1000 सब्सक्राइबर के गोल्स तक जल्दी पहुंचा दे। 206 हो गए हैं। दोस्तों को भेजो, शेयर करो, जल्दी से जल्दी बढ़ाओ। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए कीप वॉचिंग वॉलोडॉट बीट्स।